आज मैं और मेरी फैमिली निकल जाती है कोटला किले की ओर, जहाँ पे हमें प्रसाद वगैरह माता रानी को चढ़ाना था। तो हम यहाँ आ जाते हैं। इसके बाद हमने देखा कि हमें गुड़िया तो सो गई थी, फिर गुड़िया को हमने जगाया और माता रानी की पूजा पाठ करने के बाद हम यहाँ से निकल जाते हैं। हम यहाँ काफ़ी बार आ चुके हैं, क्योंकि हमारे क्षेत्र में है, पास में पड़ता है और काफ़ी बढ़िया लोकेशन है, पूरे जंगलों से घिरा हुआ है, झरने वगैरह काफ़ी बड़े अच्छे तरीके से हैं। फिर हम हमारे ससुराल जाने के बाद हम वहाँ से निकल जाते हैं बागली की ओर। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट व्लॉग में।